والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله نثار تیری چہل پہل پر لاکھوں عید ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہی ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے کی حمد و ثنا کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہدیہ درود پاک پیش کرنے کے بعد دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے حق اور سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کا ہمارا موضوع روز محشر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت کہ رب تعالیٰ اپنے حبیب کو کس طرح نوازے گا. آقا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رب تعالیٰ کس طرح نوازے گا, کس طرح راضی فرمائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, سن لو میں اللہ کا حبیب ہوں اور میں یہ بات پر فخر نہیں کرتا, میں قیامت کے دن حمد کا جھنڈا اٹھانے والا ہوں اور میں اس بات پر بھی فخر نہیں کرتا, قیامت کے دن سب سے پہلا شفاعت کرنے والا بھی میں ہی ہوں اور سب سے پہلے میری ہی شفاعت قبول کی جائے گی اور میں اس بات پر بھی فخر نہیں کرتا, سب سے پہلے جنت کا کنڈا کھڑکانے والا بھی میں ہی ہوں, اللہ تعالیٰ میرے لیے اسے کھولے گا اور مجھے اس میں داخل فرمائے گا, میرے ساتھ فقیر غریب مومن ہوں گے اور میں اس بات پر بھی فخر نہیں کرتا, میں اولین آخرین میں سب سے زیادہ عزت والا ہوں اور میں یہ اس بات پر بھی فخر نہیں کرتا. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت کے دن 70,000 فرشتوں کے جھرمٹ میں اپنی قبر انور سے باہر تشریف لائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مزار اقدس قبر انور سے باہر تشریف لائیں گے تو 70,000 فرشتے آپ کے لیے جھرمٹ میں کھڑے ہوں گے اور میدان محشر میں تشریف لائیں گے. یہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاصیت ہے کہ رب تعالیٰ اپنے حبیب کو کس طرح شان عطا فرما رہا ہے. جب ہمارے پاس کوئی معزز شخص آتا ہے, کوئی دنیا دار ہو یا عالم دین ہو, تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کے پاس زیادہ تعداد میں جائیں تاکہ اس کو خوش آمدید کہیں, اس کا دل خوش ہو اور سمجھے کہ واقعی میرے یہاں پر چاہنے والے ہیں اور بڑی خوش آمد کی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عظیم ہستی ہے,
कि जिन्हें आखिरी नबी बनाया गया है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को मेरे रब ने बुलंद फरमाया है, और उनकी आमद के लिए जब कब्र अनवर से बाहर तशरीफ लाएंगे तो 70,000 फरिश्ते आपकी आमद के लिए खड़े होंगे कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाएंगे, और फरिश्तों के झुरमट से होते हुए आपको साथ लेते हुए फरिश्ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साथ लेते हुए रज़ाने महशर मैदान में जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह एजाज़ मेरे रब तआला ने अता फरमाया। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोज़े महशर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान में तशरीफ़ लाएंगे तो बुराक पर तशरीफ़ लाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, तमाम अम्बिया को महशर में अपनी कौम के मोमिन अफराद तक जाने के लिए जानवरों की सवारियाँ दी जाएंगी। तमाम नबी, जितने भी नबी गुजरे हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जितने भी नबी पहले आए हैं, तमाम को जानवरों की सवारियाँ दी जाएंगी। और फरमाया कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम, जिनको ऊँटनी के बारे में आपको मौजज़ा दिया गया, जो ऊँटनी पहाड़ से निकली और हामला थी, फरमाया कि वो ऊँटनी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की सवारी होगी और मुझे बुराक पर सवार किया जाएगा। ये कितना बड़ा एजाज़ है। बुराक वो जिसके हाथ पांव नहीं है, बुराक वो जो देख नहीं सकता, जिसकी आंखें नहीं हैं, बुराक वो जिसका मुंह नहीं है, जुबान नहीं है जो बोल सके। रब ताला ने ऐसा बुराक अता फरमाया जो जहाँ तक मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब उन पर सवारी की ना बुराक पर, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरफ देखते, जिस तरफ नज़र जहाँ तक पहुँच दी, वो सवारी उस तक एक कदम उसका होता। तो मेरे नबी करीम सल्लम फरमाते हैं कि कयामत के दिन तमाम के तमाम अम्बिया जो मुझसे पहले आए अपनी सवारियों पर होंगे और उनकी सवारियां जानवर होंगे, और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की सवारी जो होगी वो ऊँटनी होगी, और फरमाया कि मेरी जो सवारी होगी वो बुराक होगा। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब तआला ने इजाज़त अता फरमाया। फरमाया कि हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला से रिवायत है, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत के रोज़ सबसे पहले मैं ही कब्र से बाहर निकलूँगा, और जब से जब सब लोग बारगाहे रब ताला में इकट्ठे होंगे तो मैं इनका पेशवा होऊंगा। जिस तरह कोई अगर शख्स किसी पार्टी का हो तो वो बाहर निकलता है तो वो तमाम लोग जो उसके साथ साथ होते हैं, या कोई आलिम दीन बाहर निकलता है तो उसके चाहने वाले उसके साथ चल देते हैं, तो उनका पेशवा वो होता है जो आगे होता है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं उनका पेशवा होऊंगा, और जो सब लोग खामोश होंगे तो मैं कलाम करूंगा। तमाम के तमाम लोग खामोश होंगे, मेरे नबी करीम सल्लम फरमाते हैं कि मैं कलाम करूंगा, और जब उनका हिसाब होगा तो मैं उनकी शफात करूंगा, और जब सब लोग मायूस हो चुके होंगे कि रब ताला की रहमत हम पर क्यों नहीं आ रही, नज़र क्यों नहीं हो रही, रब ताला हम पर रहम क्यों नहीं फरमा रहा, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जब सब लोग मायूस होंगे तो मैं उनको निजात की खुशखबरी दूंगा। और फरमाया कि जन्नत रहमत की चाबियां उस रोज़ मेरे ही हाथ में होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब ताला ने अज़मत और शान अता फरमाई, मेरी इज्जत खुदा के नज़दीक तमाम औलाद आदम से ज़्यादा है, उस रोज़ हज़ारों खादिम मेरे लिए होंगे, हज़ारों खादिम इर्द गिर्द घूम रहे होंगे, ऐसा मालूम होगा कि गर्द गुबार से महफूज सफ़ेद खुश खूबसूरत अंडे हैं या बिखरे हुए मोती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब ताला ने कितनी शान अता फरमाई, कब्र से बाहर तशरीफ़ लाने वाले पहली अजीम हस्ती, शफात फरमाने वाली पहली अजीम हस्ती, निजात दिलाने वाली पहले अजीम हस्ती, कलाम करने वाली सबसे पहली अजीम हस्ती, जो बेचारे मायूस हो चुके हैं उनकी निजात की खुशखबरी देने वाले मेरे नबी, और फरमाया कि गुलाम मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द घूम रहे होंगे, ऐसा लगता होगा जैसे सफ़ेद मोती हो, बिखरे हुए मोती, बिखरे हुए मोती देखा जाए तो खूबसूरत लगते हैं दूर से, बड़े इसकी जो है लाटें निकल रही होती हैं, और लोग बड़े एहसास के साथ उनके जो है एजाज के साथ बड़ी जो है उसको देखकर बड़े खुश होते हैं। तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस तरह मेरे पास घूम रहे होंगे, इर्द गिर्द होंगे जिस तरह बिखरे हुए मोती होते हैं। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझ पर कुछ उम्मतें पेश की जाएंगी, तमाम उम्मतें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये उम्मत, इसके अलावा की बात हो रही है, आप फरमाते हैं मुझसे
पहले वाली उम्मतें, कुछ उम्मतें पेश की जाएंगी, बस एक नबी या दो नबी गुजरे और उनके साथ लोगों की जमात थी। थोड़ी सी जमात कहते हैं 50 बंदे हो, 100 बंदे हो या 25 बंदे हो, 15 बंदे हो। फरमाया कि उस रोज़ उनके साथ लोगों की जमात थी, एक नबी ऐसे थे कि उनके साथ कोई भी ना था। अल्लाह के नबी ऐसे भी गुजरे हैं जो तौहीद की दावत देते रहे, इस्लाम की दावत देते रहे, अल्लाह ताला की इबादत के बारे में कहते रहे, लेकिन कोई ईमान न लाया। वो अकेले नबी होंगे और मुझ पर एक बहुत बड़ी जमात दिखाई गई। मैंने कहा, मैंने पूछा, ये क्या है? क्या ये मेरी उम्मत है? यही है। कहा गया, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम है। फिर कहा गया, उफ़ की जानिब देखिए, उफक की जानिब देखिए। मैंने देखा कि तो एक ऐसी कसीर जमात नज़र आई जिसने उफक भरा हुआ था। फिर कहा गया, इधर उधर भी आसमानी उफक की जानिब देखिए। मैंने देखा तो उस जमात ने हर तरफ से उफक को भरा हुआ था। कहा गया, ये आपकी उम्मत है और इसमें 70,000 वो भी हैं जो बग़ैर हिसाब के जन्नत में दाखिल होंगे। रब ताला कितनी बैर नेमत आप फरमा रहा है, किसी नबी की उम्मत के बारे में नहीं फरमाया कि 70,000 जो हैं वो बग़ैर हिसाब की जन्नत में जाएंगे। रब ताला महबूब को ये शान अता फरमा रहा है कि आपके सदक़े में मैं आपकी उम्मत के 70,000 लोगों को बेहिसाब जन्नत में दाखिल करूँ। तमाम लोगों की, जितने भी नबी गुजरे हैं, तमाम नबियों की कोई ना कोई उम्मत जितनी भी है, किसी की एक, कोई उसके साथ एक था, किसी नबी के साथ एक उम्मत ही बना, किसी के साथ दो बने, किसी के साथ 50 बने, किसी के साथ 100 बने, किसी के साथ 150 बने, किसी के साथ लाख बने, किसी की तादाद ज़्यादा हुई। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अजीम हस्ती है कि जिनकी उम्मत बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा। तमाम नबियों की उम्मत इतनी नहीं है कि जितनी मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत है। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़े महशर हम्द का झंडा मेरे हाथ में होगा और मैं इस पर कोई फ़ख्र नहीं करता। कि रब ताला की पाकी बयान करेंगे, रब ताला की सना बयान करेंगे, रब ताला की तारीफ़ बयान करेंगे, तो सबसे पहले बयान करने वाले मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे। और फरमाते हैं कि मुझे इस बात पर भी फ़ख्र नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अल्लाह के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस शान का इजहार यूँ फरमाया है, मेरे लिए ज़मीन शक फरमा दी गई, मैं सारी औलाद आदम का सरदार हूँ और ये बात मेरे लिए फ़ख्र, मैं इस पर फ़ख्र नहीं करता। तमाम जितने भी औलाद आदम यानी आदम अलैहिस्सलाम की जितनी भी औलाद है, मैं तमाम का सरदार हूँ, मुझे इस बात पर भी फ़ख्र नहीं है, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। और फरमाते हैं, सबसे पहले मेरी ज़मीन शक होगी, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने कब्र अनवर से बाहर तशरीफ़ लाएंगे और मैं सबसे पहले शफात करने वाला हूँ और सबसे पहले मेरे शफात कबूल की जाएगी और मेरे हाथ में रब ताला की हम्द का झंडा होगा जिसके नीचे आदम और तमाम नबी होंगे। ये कितना बड़ा एजाज़ है, नबी आखिरी हो और रब ताला ने शान अता फरमाई है कि आखिरी नबी, नबी भी वो जो रहमतुल्लिल आलमीन है। फरमाया कि मेरे पास हम्द का झंडा होगा, रब ताला की तारीफ़ बन के बयान करते हुए, रब ताला की तारीफ़ को बयान करते हुए, सना करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेरे पास झंडा होगा और उस झंडे में तमाम के तमाम नबी होंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर जितने भी मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले नबी आए, तमाम के तमाम मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के साए के नीचे होंगे। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में रब ताला ने इरशाद फरमाया, फ़कैफ़ इज़ा जिना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीद व जिना बिका अला हाउलाई शहीदा। फिर उस दिन क्या हाल होगा जब हम उम्मत से एक गवाह लाएंगे और ए हबीब, हम आपको इन सब पर गवाह लाएंगे। दिन वो होगा कि हर उम्मत का हाल उसके नबी बयान करेंगे,
लेकिन मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये शान अता फरमाई है कि रब ताला ने कि तमाम नबी तो देंगे गवाही, लेकिन मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो अजीम हस्ती है जो तमाम नबियों की उम्मत पर भी गवाही देंगे। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान एक और मकाम पर फरमाया, और ये वो दिन होगा जब हम हर उम्मत में इन्हीं में से खुद इन पर गवाह उठाएंगे, और ए हबीब हम आपको इन सब उम्मतों और पैगंबरों पर गवाह बना कर लाएंगे। अब नबियों की गवाही भी मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देंगे। चाहिए तो ये था कि रब ताला ने भेजा तो रब ताला गवाही देता, रब ताला बताता कि ये मेरा नबी, इसने इतनी दावत दी है, इतने इसके साथ हुए हैं, इसने इतने खिदमत की है दीन की, तो रब ताला फरमाता। लेकिन नहीं, अपने महबूब की शान को बुलंद करते हुए रब ताला फरमाता है कि उन नबियों की जो आपसे पहले आए तमाम नबियों की गवाही भी आप देंगे, और जितनी भी उन नबियों की जिनकी इतनी उम्मतें हैं, जितनी भी उम्मत में जितने भी अफराद हैं, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह एजाज़ मेरे रब ताला ने दिया है कि तमाम नबियों की उम्मत पर भी आप गवाही देंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, और आपका रब अल्लाह ताला कुरान मजीद में एक और मकाम पर फरमाता है, वला सौफा युती का रब का फतर दौर, अन करीब रब ताला आपको इतना देगा, इतना कुछ अता फरमाएगा, आप राजी हो जाएंगे। वाला सौफ़ा यो होती का रब का फतर दौ, ए महबूब हम इतना देंगे अन करीब, आपको इतना देंगे कि आपको राज़ी कर देंगे, आप राज़ी हो जाएंगे। और फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोज़ बारगाह खुदावंदी में गरिया जारी कर रहे थे, अपनी उम्मत के बारे में रो रहे थे। रब ताला ने जिब्रील अमीन को भेजा कि इस बात पर दरियाफ्त करो कि मेरा नबी क्यों रोता है, क्यों उतना आंसू बह रहा है। रब ताला के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत जिब्रील अमीन आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं बारगाह खुदामंदी में अपनी उम्मत के लिए गिरिया जारी कर रहा हूँ, यानी रो रहा हूँ। हजूर नबी करीम सल्लम के इस जवाब पर रब कायनात ने अपने जिब्रील को भेजा कि मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह दो, इन्ना सन दीव का फी उम्मती का वला नसू का, हम अन करीब आपको आपकी उम्मत के हक में राजी कर देंगे और आपको रंजीदा ना होने देंगे। ये उम्मत जो गुनहगार है, बदकार है, सियाकार है, जिसने हर उम्मतों के जितने भी गुनाह, एक एक गुनाह पहले उम्मत क्या करती थी, उस वजह से हलाक हुई, ये वो उम्मत है कि जिसमें तमाम गुनाह जमा हो चुके हैं और ये हद से बढ़ चुके हैं। रब ताला ने अपनी रहमत के सदक़े से, हजू अलैहिस्सलाम के सदक़े से रहमत की नज़र फरमाई हुई है, और हजू अलैहिस्सलाम के सदक़े से ही क़यामत के दिन अल्लाह अपने हबीब को ये शान अता फरमाएगा कि अन करीब हम तुम्हें इतना देंगे, तुम्हें राज़ी कर देंगे और तुम्हें उम्मत के बारे में भी राज़ी करेंगे और रंजीदा ना होने देंगे कि तुम्हारी उम्मत ने जितने गुनाह किए हैं, आप शफाअत फरमाएंगे, वो जन्नत में जाएंगे। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतने शान अता फरमाई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि महशर के दिन तमाम नबी सोने के मिंबर पर होंगे, तमाम के तमाम नबी। अल्लाह ताला अपने महबूब को ये शान अता फरमाएगा, तमाम नबियों को ये शान अता फरमाएगा कि सोने के तख्त बने होंगे, पेवर सोने के, कोई उसमें कोई चीज़ मिलावट नहीं होगी। रब ताला एजाज़ अता फरमाएगा तमाम नबियों को, सोने के तख्त बिछाया जाएगा और सोने के उन पर मिंबर लगे होंगे, और सोने के मिंबर पर नबी करीम सल्लम फरमाए हैं कि तमाम नबी उस पर जलवा अफरोज़ होंगे, बैठे होंगे। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो इन पर जलवा अफरोज़ होंगे जब मेरा मिंबर खाली रहेगा, मैं अपने मिंबर पे नहीं बैठूंगा। तमाम नबी तो बैठे होंगे एजाज़ की जानिब, अल्लाह ताला उन्हें शान और अजमत अता फरमाएगा कि उन्होंने दीन की खिदमत की है, अल्लाह और रसूल की बात की है, तो वो मिंबर पर बैठे होंगे। मेरे नबी करीम सल्लम फरमाते हैं कि मैं अपने मिंबर पे नहीं बैठूंगा, मेरा मिंबर खाली होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बल्कि मैं अपने परवरदिगार की बारगाह में अकदस में खड़ा रहूँगा, और मैं इस डर से कि ऐसा ना हो कि मुझे जन्नत में भेज दिया जाए और मेरी बात मेरी उम्मत
بے رو یار و مددگار یعنی کوئی ان کا مددگار نہ ہو ایسے رہ جائے۔ چنانچہ میں اپنی بارگاہ خداوندی میں عرض کروں گا، ریاض جاری کروں گا، میری امت اللہ پوچھے گا، اے پیارے محمد آپ کی مرضی کیا ہے، آپ کی امت کے ساتھ کیسا سلوک کیا جائے۔ میں عرض کروں گا، اے پروردگار انہیں میری امت کا حساب جلدی فرما دے، پس انہیں بلایا جائے گا، ان کا حساب ہوگا، ان میں سے کچھ اللہ کی رحمت سے جنت میں جائیں گے اور کچھ میری شفاعت سے جائیں گے، یہاں تک کہ میں اپنی امت کے ان افراد کی بھی رہائی کا پروانہ بھی حاصل کر لوں گا جنہیں دوزخ میں بھیج دیا جائے گا اور جہنم کا داروغہ عرض کرے گا، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اپنی امت میں سے کوئی بھی جہنم میں باقی نہیں رہنے دیا کہ جس پر آپ کا رب ناراض ہو۔ آپ جنہیں رب تعالیٰ کی رحمت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو امت ہے بخش دیا جائے گا اور کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے جنت میں جائیں گے اور کچھ وہ ہوں گے جو جہنم میں چلے گئے ہوں گے جن کے بارے میں لکھ دیا گیا ہوگا یہ جہنمی ہے اور یہ جہنم میں اپنی سزا کو بھگت رہے ہوں گے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرمائے گا، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت فرمائیں گے اور ایک ایک امتی جو کہ جہنم کے اندر ہوگا رب تعالیٰ تمام کو باہر نکالے گا اور وہ جو جہنم میں عذاب دینے والا، جو لوگوں کو پکڑ کر جزیروں میں باندھنے والا، ان پر عذاب کو مسلط کرنے والا، ان عذاب کے کیڑے اور مکوڑوں کو اور ان جس جانوروں کو مسلط کرنے والا، اس مقام پر اسے چھوڑنے والا وہی عرض کرے گا کہ اے حبیب، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے اس طرح رب تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی ہے کہ کوئی ایک بھی آپ کا امتی جہنم میں نہیں ہے۔ رب تعالیٰ کو یہ، رب تعالیٰ نے میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ عظیم شان عطا فرمائی ہے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلا جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا میں، سب سے پہلے فرشتہ عرض کرے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روز بحشر جنت کے دروازے پر آ کر دستک دوں گا اور دربار جنت دریافت کرے گا، یہ جو جنت کے دروازے پر کھڑا ہوگا وہ پوچھے گا کون، تو میں اسے جواب دوں گا کہ میں محمد ہوں، وہ کہے گا مجھے یہی حکم دیا گیا ہے کہ آپ سے پہلے جنت کا دروازہ کسی اور کے لیے نہ کھولا جائے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ شان عطا فرمائی ہے اور میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ عظیم ہستی ہے جو جنت میں پہلے جانے والے اور جس کی شفاعت سے جو امتی آپ کے ہوں گے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے یہ اعزاز بھی اس امت کو حاصل ہے کہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ امت تمام امتوں سے، جتنی بھی پہلے امتیں ہیں، رب تعالیٰ ان سے پہلے اس امت محمدیہ کو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو رب تعالیٰ جنت میں داخل فرمائے گا، جنت میں داخل فرمائے گا۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت، آپ فرماتے ہیں قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضۂ قدرت میں میری جان ہے، میں محمد کی جان ہے، حوض کوثر کے برتنوں کی تعداد آسمانوں کے ستاروں اور ستاروں کی تعداد سے زیادہ ہے، اس رات کے ستارے جو اندھیرے میں ہو، اندھیرے ہو اور اس رات میں بادل بھی نہ ہو، جو اس سے پی لے گا اسے بھی پیاس نہیں ستائے گی، یعنی وہ پیاسا نہیں رہے گا۔ اس حوض میں جنت کے دو پر نالے کرتے ہیں اور جو اس حوض کوثر سے پی لے گا وہ کبھی پیاسا نہیں ہوگا۔ اس حوض کا عرض اس کے تول جتنا ہے اور جتنا امان سے لے کر ایلا تک درمیانی فاصلہ ہے۔ حوض کوثر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے۔ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں حوض کوثر پر تشریف فرماؤں اور حوض کوثر پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ آپ تو فرماتے ہیں کہ حوض کوثر پہ جو بھی آئے گا میں انہیں پانی عطا فرماؤں گا، یا رسول اللہ برتنوں کی تعداد کیا ہے؟ تو یہ فرمایا کہ اتنے برتن ہیں رب تعالیٰ نے، اتنے حوض کوثر پر اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے اور اتنے برتن ہیں، اتنے رب تعالیٰ کی امت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی امت ہے وہ آتی جائے گی، پیتی جائے گی، ہر برتن کو دیا جائے گا اور ہر امت میں سے ہر امتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھی امتی وہاں پر آئے گا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں عطا فرمائیں گے اور جنت کے دو پر نالے جو وہاں پر اس حوض کوثر پر تشریف فرماؤں گے، جو جنت میں حوض کوثر، جنت سے نکل کر حوض کوثر میں رہے ہوں گے، جو شہد سے زیادہ میٹھے ہوں گے اور دودھ سے زیادہ سفید ہوں گے، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھر بھر کر، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حوض کوثر سے بھر بھر کر اپنے امتیوں کو پلا رہے ہوں گے۔ اس دن
लोग प्यासे होंगे, पानी को तरस चुके होंगे, लोगों की ज़ुबानें सूख चुकी होंगी, काटा हो चुकी होंगी। जिस तरह हमें काटा नज़र आता है, हम उसको हाथ में ले तो चुप जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन उनकी ज़ुबानें काटे की तरह होंगी, सूख चुकी होंगी, प्यासे होंगे। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं हौज़े कौसर से उन्हें पानी पिलाऊँगा जो शहद से ज़्यादा मीठा है और दूध से ज़्यादा सफ़ेद है। जो उसमें से पी लेगा कभी उसे प्यास नहीं लगेगी। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये शान रब ताला ने बुलंद फरमाई है। कोई नबी के बारे में, किसी नबी के बारे में रब ताला ने ये नहीं फरमाया कि मैंने इतनी शान उनका फरमाई है। किसी नबी के बारे में ये नहीं आया कि रब ताला ने कयामत के दिन ये शान और ये बातें रब ताला के हबीब ने, हबीब के अलावा किसी दूसरे नबी को आज़ाद अता फरमाया हो। रब ताला ने मेरे नबी को, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये आज़ाद अता फरमाया है। रब ताला के हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके से ही, शफात से ही तमाम उम्मतें जो पिछली आने वाली हैं, जो आ चुकी, जो गुजर चुकी, मेरे नबी करीम सल्लम की जो ये उम्मत है, इस उम्मत में आने वाले जो आएंगी और जो गुजर चुकी हैं, जो नबी करीम सल्लम का कलमा पढ़ चुकी है, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम उम्मत की शफात फरमाने वाले हैं और तमाम उम्मत की अल्लाह ताला के हबीब अर्ज गुजार होंगे और रोज़े महशर रोते होंगे, अपनी उम्मत के बारे में अर्ज़ करेंगे कि मौला मेरी उम्मत और मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शफात फरमाएंगे और रब ताला उनकी उम्मत को, तमाम उम्मत को, मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को जन्नत में रब ताला के हजूर अर्ज़ करते हुए जन्नत में दाखिल कराएंगे। रब ताला ने अपने हबीब को इतनी शान और अज़मत अता फरमाई है, तो दुआ है कि अल्लाह ताला हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और अज़मत को समझने की तौफीक अता फरमाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाते पढ़ना, उनकी तारीफ़ को बयान करना, उनकी शान को बयान करना, उनके मौजज़ात को बयान करना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिलों को सजाना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान को बयान करना, तो रब ताला इतनी शान बयान फरमा रहा है। जो भी शान बयान करता है तो रब ताला ने जो हबीब को अता फरमाई है वो ही बयान करता है। तो मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो भी अता फरमाया है, रब ताला ने वो मकाम अता फरमाया कि किसी नबी को नहीं अता फरमाया। रब ताला हमें अपने हबीब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान, अजमत, इज्जत को समझने की तौफीक अता फरमाए और इनको दिल में बसाते हुए दूसरों तक भी पहुंचाने की, अपने औलाद तक भी पहुंचाने की तौफीक अता फरमाए और सिखाने की भी तौफीक अता फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलाग। जिन भाई ने सुन्नत दारी फरमाई, सुन्नत दा फरमाए।